बनाया, सोचा कुछ एक लेटेस्ट। तो देखिए यहाँ पे टेक्नोलॉजी जैसे बढ़ती है, नॉलेज जैसे बढ़ता है, उसके हिसाब से टूल भी अपग्रेड होने चाहिए। अगर यहाँ पे अपडेट हो रहे हो तो अपडेट के साथ साथ टूल भी आपके अपडेट होने चाहिए, जिससे कि आपको काम करने में काफ़ी आसानी होती है। तो देख सकते हैं ये सेटअप है एक छोटा सा, इसके बारे में थोड़ा सा एक्सप्लेन करूंगा कि आपको क्या क्या चीज़ें पे देखने को मिलेगा। तो मैं हर एक चीज़ के बारे में और पीछे भी आप देख सकते हैं कि आप करूंगा इस वीडियो में। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। अगर आप हमारे चैनल में नजर में चाहते हैं तो क्यूब का आप रख सकते हैं 857DW+। उसके बाद आपका होता है मेन पार्ट होता है रिपेयरिंग में आयरन। तो देख सकते हैं यहाँ पे सोल्डरिंग स्टेज अकॉर्डिंग ये वीडियोस कवर कर रहा हूँ यहाँ पे। तो चलिए उसके मिल जाता है। बाकी आप 2,000 रुपये का भी आयरन ले सकते हैं, जिसमें आपका काम हो जाएगा। जो हमारे पास है वो है T210। ये आपको 4 से 6,000 रुपये तक में विदाउट कैमरा ऑप्शन ले सकते हैं। विदाउट कैमरा ऑप्शन आपको 10 से 12,000 के बीच में